दिन में तो बच्चे की खांसी नॉर्मल रहती है, लेकिन रात में जब वो सोता है तो खांसी इतनी बढ़ जाती है कि वो सो ही नहीं पाता है। जान लीजिए कुछ ये इजी से टिप्स जिनसे आप बेबी की खांसी को ठीक कर सकते हैं, वो भी घर पर ही। देखिए, पहला क्या करना है पहला आपने बेबी जिस रूम में सो रहा है उसमें स्टीमर को चला के छोड़ देना है। इससे क्या होगा, रूम की जो सूखी हवा है वो नमी वाली हो जाएगी, जिससे कि बेबी के एयरवेज खुलेंगे और उसे खांसी नहीं आएगी। दूसरा, अगर बेबी 1 साल से बड़ा है तो आप उसे सोने से पहले 1 चम्मच हनी यानी शहद दे सकती हैं। इससे गला शांत रहेगा और खांसी नहीं आएगी। तीसरा, आपने क्या करना है, बेबी के सिर को, मतलब बेबी को सुलाते समय बेबी के सिर को ऊंचा करके सुलाना है। मतलब बेबी का सोने का पैटर्न ऐसे होना चाहिए, सिर ऊंचा और शरीर नीचा। इससे क्या होगा, म्यूकस गले में जमा नहीं होगा, नीचे चला जाएगा और खांसी नहीं आएगी। धन्यवाद।